जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम दो इंजीनियर अब्दुल्ला खटक और हाँ बिल्कुल आप मेरा नाम तो जानते, बताने की ज़रूरत नहीं है। सही। वो माल्टो का नहीं फिलहाल हम माल्टो अभी के काम ऊपर करने के लिए ऊपर जा रहे हैं। ये माल्टो के लिए आपने कैमरा लगाया है। ये हम माल्टू को देखभाल करने के लिए अभी डिजिटल हो रहा है ना पाकिस्तान, अभी माल्टू के लिए कैमरा लगा रहे हैं। ये माल्टे नज़र आ रहे हैं आप, ये माल्टू के लिए नहीं है बेसिकली, ये हमारा अपना कैमरा है। तो जो बंदे सीट बेल्ट नहीं लगा रहे हैं या हेलमेट नहीं इस्तेमाल कर रहे, तो उनके लिए बुरी खबर है कि वो प्लीज़ वो हेलमेट भी लगा लें, नहीं तो ये कैमरा सीधा चालान करता है, पता नहीं चलता।